नंबर 104 भैया महिंद्रा 265 13 के टायरों में पावर स्टीयरिंग, 13 के टायरों में पावर स्टीयरिंग है, सादे स्टीयरिंग में नहीं है। HR 11 का होना नंबर है, 51 नंबर मंगा देना भैया कह रहे हैं। बोलो भैया। लोड नंबर 104 2020 मॉडल 13 के टायरों में पावर स्टीयरिंग, HR 11 को आना नंबर, ओरिजिनल RC साथ में, 1713 घंटे चला हुआ मात्र। कोई शुरुआती रेट किसी का, आप ही रेट शुरू करेंगे, इस ट्रैक्टर को देना भैया। कोई रेट किसी का शुरुआती